सब तो पहला गल करांगे कैबिनेट मंत्री फौजा सिंह सरारी दी जो कि एक कथित ऑडियो क्लिप मामले में फसे हुए ने। इस मामले चो खुद नूं बचाउण दे लई हुण मंत्री साहब ने सैटिंग करनी शुरू कर दिती है। जी हाँ, देर रात उन्हां दे वलों दी शिकायतकर्ता तरसेम कपूर दे नाल मीटिंग की गई है। तुहानूं दस दईए कि अपने भतीजे की गड्डी दे विच तरसेम कपूर जो है वह मंत्री साहब के घर पहुंचा सीगा, पर पीटीसी न्यूज़ की टीम नूं वेख के कपूर ने उत्थों दी गड्डी पजाली। तुहानूं दस दईए कि फौजा सिंह सरारी का साबका OSDA तरसेम कपूर यह दस्या जा रहा है कि अपने भतीजे से हुई FIR तो नाराज होकर उसने ऑडियो जो है वह वायरल किया। ਜਿਹਾਂ ਫੋਨ ਤੇ ਗੱਲਬਾਤ ਦੌਰਾਨ ਤਰਸੇਮ ਕਪੂਰ ਨੇ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਮੀਟਿੰਗ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਵੀ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਹੁਣ ਜਿਸ ਨਾਲ ਇਹ ਆਡੀਓ ਵਾਇਰਲ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਔਰ ਇਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਹੁਣ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਪਣੀ ਸਰਕਾਰ ਐਕਸ਼ਨ ਦੇ ਮੂਡ ਵਿੱਚ ਵੀ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਇਸ ਵਿਚਕਾਰ ਹੁਣ ਸੈਟਿੰਗ ਦੇ ਵੀ ਮੂਡ ਵਿੱਚ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਜਿਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕੀਤੀ। ਆਪਣੇ ਭਤੀਜੇ ਤੇ ਹੋਈ FIR ਤੋਂ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋ ਕੇ ਇਹ ਆਡੀਓ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਡੀਓ ਵਾਇਰਲ ਕੀਤਾ। ਯਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਦੇਰ ਰਾਤ ਨੂੰ ਇਹ ਮੀਟਿੰਗ ਚੱਲਦੀ ਰਹੀ, ਪਰ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਡੇ ਸਹਿਯੋਗੀ ਰਵਿੰਦਰ ਮੀਤ ਨੇ ਜਦੋਂ ਤਰਸੇਮ ਕਪੂਰ ਨਾਲ ਫੋਨ ਤੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਤਕਰੀਬਨ 7 ਵਜੇ ਦੇ ਕਰੀਬ, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤਰਸੇਮ ਕਪੂਰ ਨੇ ਮੰਨਿਆ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਮੀਟਿੰਗ ਹੋਈ ਹੈ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਇਹ ਨਹੀਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਕਿਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋਈ। ਇਹ ਗੱਡੀ ਦਾ ਨੰਬਰ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ, PB 77 2200। ਇਹ ਗੱਡੀ ਰਾਤ ਵੇਲੇ ਸਵਿਫਟ ਗੱਡੀ ਜੋ ਹੈ ਇੱਥੇ ਖੜੀ ਹੋਈ ਨਜ਼ਰ ਆਈ ਮੰਤਰੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਬਾਹਰ, ਮੰਤਰੀ ਫੌਜਾ ਸਿੰਘ ਸਰਾਰੀ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਬਾਹਰ। ਤੇ ਦੱਸਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਵਿਜੇ ਕਪੂਰ, ਜੌਨੀ ਕਪੂਰ ਜੋ ਕਿ ਤਰਸੇਮ ਕਪੂਰ ਦਾ ਭਤੀਜਾ ਹੈ, ਉਸ ਦੀ ਗੱਡੀ ਹੈ ਜਿਸ ਦੀ ਗੱਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਰਸੇਮ ਕਪੂਰ ਰਾਤ ਨੂੰ फौजा सिंह सरारी के घर पहुंचे। तो मनिया जा रहा है कि मंत्री साहब सैटिंग कर रहे हैं किसी ना किसी तरह नाल अपने साबका OSD तरसेम कपूर नूं मनाउण की कोशिश की जा रही है कि वह अपनी शिकायत वापस लवे। थानू ये भी दस दिए कि तरसेम कपूर ने बकायदा जिहड़ी CM की हैल्पलाइन हैगी है, एंटी करप्शन हैल्पलाइन, उसके उत्ते शिकायत की सी, पर जो कार्रवाई ना हुई तो उन्होंने ये ऑडियो वायरल कर दिता, जिसके उत्ते हुण जो है मौजूदा सरकार घिरी हुई है। विरोधी सवाल चुक रहे हैं कि आखिर तुसी कार्रवाई क्यों नहीं कर रहे, तो उधर सब दे विचाले किते ना किते मंत्री साहब अपने शिकायतकर्ता नूं मनाउण विच लगे हुए ने, सैटिंग करन दे विच लगे हुए ने, जिसकी तस्वीर एक गड्डी बयान कर रही है जो रात वेले मंत्री साहब के घर के बाहर खड़ी रही। सो ये तस्वीर तुसी देख सकते हो। रविंदर मीत बोल रहे हैं जी, जर्नलिस्ट रविंदर मीत सर। हाँ जी, अज मैं थोड़ी मीटिंग हुई है चंडीगढ़ दे विच जी, उहदे रिगार्डिंग जिहड़ी तुसीं कंप्लेंट करी सी जी। अच्छा, की मीटिंग हुई जी, उहदे च फिर की गलबात हुई थोड़ी? अच्छा, बरस अच्छा, तुसीं फिर एविडेंस वगैरह उहदे च रख ले तुसीं एविडेंस? अच्छा, तो की मामला की सीगा जी तुहाडा उहदे च? ਡਿਮਾਂਡ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ? ਵੈਸੇ ਰਾਘਵ ਚੱਡਾ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੀ ਕੋਈ ਮੀਟਿੰਗ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਆ ਫਿਰ ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਨਾਲ? ਪੰਜਾਬ ਤਰਸੇਮ ਲਾਲ ਕਪੂਰ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਫੌਜਾ ਸਿੰਘ ਸਰਾਰੀ ਦੀ ਕੰਪਲੇਂਟ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਤਰਸੇਮ ਲਾਲ ਕਪੂਰ ਜਿਹੜੇ ਗੁਰੂ ਹਰ ਸਹਾਈ ਤੋਂ ਬਿਲੋਂਗ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਇਸ ਸਮੇਂ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਉਹ ਨਿਕਲ ਚੁੱਕੇ ਆ। ਤਸਵੀਰਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਉਣੇ ਆ ਰਾਤ 12 ਵਜੇ ਦੀਆਂ। ਫੌਜਾ ਸਿੰਘ ਸਰਾਰੀ ਦੇ ਘਰ ਸਾਹਮਣੇ ਫੌਜਾ ਸਿੰਘ ਸਰਾਰੀ ਦਾ ਘਰ ਹੈ, ਕੈਬਨਿਟ ਮਿਨਿਸਟਰ ਫੌਜਾ ਸਿੰਘ ਸਰਾਰੀ ਨੇ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਤਰਸੇਮ ਲਾਲ ਕਪੂਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਕੀਤੀ, ਉਹ ਦੇਰ ਰਾਤ ਅੱਧੀ ਰਾਤ ਨੂੰ ਮੀਟਿੰਗ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਮੀਟਿੰਗ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਰਾਤ 12 ਵਜੇ ਨਿਕਲਦੇ ਨੇ। ਤਸਵੀਰਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਉਸ ਗੱਡੀ ਦੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਦਿਖਾ ਦਿੰਦੇ ਜਿਸ ਗੱਡੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਹ ਆਏ ਸੀ। ਗੱਡੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ, ਇਹ ਗੱਡੀ ਸਵਿਫਟ ਗੱਡੀ ਹੈਗੀ ਆ, ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਗੁਰੂ ਹਰ ਸਹਾਏ ਵਿਜੇ ਕੁਮਾਰ ਕਪੂਰ ਦੇ ਨਾਮ 'ਤੇ ਗੱਡੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ। ਇਹ ਗੱਡੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤਰਸੇਮ ਲਾਲ ਕਪੂਰ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਧੁਰ ਐਂਟੀ ਮੰਨੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਫੌਜਾ ਸਿੰਘ ਸਰਾਰੀ ਦੇ ਖਿਲਾਫ, ਦੇਖੋ ਭਜਾ ਕੇ ਗੱਡੀ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਅੱਧੀ ਰਾਤ ਨੂੰ ਮੀਟਿੰਗ ਕੀਤੀ ਗਈ ਫੌਜਾ ਸਿੰਘ ਸਰਾਰੀ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕੈਬਨਿਟ ਮਿਨਿਸਟਰ ਫੌਜਾ ਸਿੰਘ ਸਰਾਰੀ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਮੀਟਿੰਗ ਹੋਈ ਆ। ਮੀਟਿੰਗ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਤਰਸੇਮ ਲਾਲ ਕਪੂਰ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਮੀਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੋਇਆ, ਕੀ ਸੈਟਿੰਗ ਹੋਈ, ਫੌਜਾ ਸਿੰਘ ਸਰਾਰੀ ਕੈਬਨਿਟ ਮਿਨਿਸਟਰ ਦੇ ਨਾਲ, ਫੌਜਾ ਸਿੰਘ ਸਰਾਰੀ ਖੁਦ ਛੱਡਣ ਆਏ ਤਰਸੇਮ ਲਾਲ ਕਪੂਰ ਨੂੰ,
शाम करीब 10:30 बजे तो शुरू होके ये मीटिंग लंबा समा चली तो हुण करीब 12 बजे ये मीटिंग खत्म हुई है। तो ये जिहड़ी तस्वीर हैगी आ इस समय की तस्वीर हैगी आ, देर रात एक लंबी चौड़ी मीटिंग है। इस मीटिंग दे विच की सैटिंग हुई की नहीं सैटिंग हुई ये चीज़ां हाले निकल के बाहर नहीं आउणगियां, लेकिन तरसेम लाल कपूर उन्होंने कुछ भी बोलण तो इनकार किया क्योंकि तरसेम लाल कपूर जिहड़ा हैगा उन्हां दी हाई कमांड दे नाल गलबात होई, गलबात दे विच इक दूजे नाल जिहड़ी हैगी आ ਉਹ ਸਹਿਮਤੀ ਪ੍ਰਗਟਾ ਕੇ ਅਤੇ ਇਸ ਵਿਵਾਦ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਉਹ ਕੀਤੀ ਗਈ। ਤਾਂ ਇਹ ਤਸਵੀਰਾਂ ਅੱਧੀ ਰਾਤ ਨੂੰ ਫੌਜਾ ਸਿੰਘ ਸਰਾਰੀ ਦੇ ਘਰ ਦੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਨੇ, ਤਾਂ ਇਹ ਤਸਵੀਰ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ ਲਗਾਤਾਰ ਨਿਕਲ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਰਹੀ ਹੈ। ਤਾਂ ਇੱਕ ਵੱਡੀ ਖਬਰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲਿਹਾਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਵੱਡੀ ਖਬਰ ਇਸ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਕੈਮਰਾਮੈਨ ਸ਼ੇਰ ਸਿੰਘ ਦੇ ਨਾਲ ਰਵਿੰਦਰ ਮੀਤ, PTC ਨਿਊਜ਼ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ। जी हाँ, सो ये तस्वीरां राधा अपने आप दे विच ही कई तरह के सवाल खड़े कर दियां ने। साढ़े सहयोगी रविंदर मीत साढ़े नाल जुड़े हुए हैं जिन्होंने एक्सकलूसिव कवरेज की रात के वेले। रविंदर जे गल की जाए तो आखिर शिकायतकर्ता जिसके खिलाफ शिकायत की गई है उसके घर क्यों पहुंचे कि मनिया जा सकता है कि जिस तरह के हाईकमान कार्रवाई करने के मूड के या चर्चावान चल रही ने उस तो बचने लिए फौजा सिंह सरारी ये सारे हथकंडे अपना रहे हैं। देखो साढ़े सूत्रों के हवाले तो यह गल जी खबर आ रही थी कि फौजा सिंह सरारी के उत्ते कार्रवाई करने के मूड के सरकार देख रही है, आम आदमी पार्टी देख रही है, लेकिन किधर ने किते मनाने की कोशिश लगातार तरसेम लाल कपूर जिहड़े कि शिकायतकर्ता ने जिन्होंने दावा किया कि करप्ट मंत्री ने फौजा सिंह सरारी उन्होंने मनाने की कोशिश की गई। हालांकि रात मीटिंग हुई 7:30 बजे तो यह मीटिंग शुरू हुई फौजा सिंह सरारी के घर सैक्टर 39 के उस बाद करीब करीब 12 बजे जोड़ा है वो घर के बाहर निकले तो कितने ना कि मनाने दवायत कह सकते हैं एक दूजे कि जोड़ी हैगी है इस पूरे मामले के कोशिश की जा रही है कि मनाया जा सके तरसेम लाल कपूर में जो कि शिकायत करता ने क्योंकि जी कार्रवाई की सलवार जी हैगी फौजा सिंह सरारी के उत्ते डिगी हुई नजर आ रही। बिल्कुल रविंदर, लेकिन सवाल यह उठता है कि हुन जिस नाल शिकायत हुई है तो इस मामले में सवाल सब तो बड़ा है उठ रहा है कि क्या सरकार इस पे कार्रवाई हुन करेगी कि या फिर पहला ही ये सेटिंग हो जाएगी तो उसके बाद जड़ा है सरकार दावे जो कर दी हेल्पलाइन नंबर भी जारी किया है ये मामला उत्थे ही ठंडा पै जाएगा। देखो हम इस सरकार का प्रेरोगेटिव है कि सरकार इस पूरे मसले से कार्रवाई करती है या नहीं करती क्योंकि ऑपोजिशन लगातार मसले के उत्ते कार्रवाई की मांग कर रहे हैं, कहते हैं कि अगर मंत्री करप्ट ने सबूत उन्होंने तौर दिए गए ना तो फिर कार्रवाई क्यों नहीं हो रही, तो लेकिन सरकार हाले तक इस पूरे मसले के किसी कोई हाले तक एक्शन नहीं लिया, लेकिन पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान जर्मनी दौरे से ने बाहर ने विदेश ने, लेकिन हाले तक इस पूरे मसले के हाईकमान के मीटिंगा भी हुई तरसेम लाल कपूर दपष्टीकरण मंगया गया फौजा सिंह सरारी तो भी तो इस पूरे मसले के सारे सबूत जोड़े है सरकार को ले, लेकिन हम प्राइवेट सरकार का है कि इस पूरे मसले के ओपोजिशन के दबाव कि सरकार फौजा सिंह सरारी कैबिनेट मिनिस्टर उन्होंने किसी भी तरीके का कोई एक्शन लेंगे कोई कार्रवाई करते हैं कि नहीं करते, लेकिन हाल फिलहाल एक विवादों का विषय जरूर यह पूरा मसला बनया हुआ। जी जी रविंदर, बहुत बहुत शुक्रिया इस पूरी जानकारी के लिए। सो विवादों का विषय बनया हुआ, सवाल यही है कि आखिर कैबिनेट के विचों दी मंत्री फौजा सिंह सरारी की छुट्टी होगी। जिस तरह के गल कही जा रही है कि विजय सिंगला से जो इल्जाम लगे सन कोई सबूत सामने नहीं आया सगा, पर जो ऑडियो क्लिप वायरल हो रही है विरोधी यह कह रहे हैं कि हुण तां सबूत सामने है हुण कार्रवाई क्यों नहीं हो रही। यही उठता है कि हुण सरकार इस नूं लैके कोई एक्शन लवेगी या फिर यह मामला इत्थे ही ठंडा पै जाएगा।